हेलो नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों को आज एक ब्लूटूथ स्पीकर है जिसमें आवाज़ फट रहा है, तो ये रिपेयरिंग करने के बारे में बताने वाला हूँ। इसको मैंने पहले से ही खोल लिया था और चेक भी कर लिया क्या प्रॉब्लम है। इसमें आईसी का प्रॉब्लम है जिसकी वजह से दोनों स्पीकर में आवाज़ बहुत ज़्यादा ही फट रहा था। बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है कि क्या बज रहा है, क्या सुनाई दे रहा है। तो इसमें एल टी के 5325 आईसी लगा हुआ है। तो आईसी तो मार्केट में शायद ही मिलता होगा, तो इसकी जगह हम 5 वोल्ट वाला मॉड्यूल इंस्टॉल करने वाले हैं। तो ये 5325 आईसी का पिन आउट है, जिसमें ये आउटपुट फर्स्ट नंबर पिन पे लेफ्ट आउटपुट है और जस्ट सेकंड वाले में आउटपुट आ रहा है। तो ऐसे ऐसे सारे इसमें डायग्राम में बना हुआ है। तो इसमें आप देख सकते हैं कौन सा इनपुट आउटपुट वीसीसी कौन सा है, ग्राउंड कौन सा है, उसके हिसाब से हमें कनेक्शन करना है बोर्ड में। तो ये वाला मॉड्यूल है जिस जो आईसी निकाल के इसके जगह में हम लगाने वाले हैं। बिल्कुल छोटा सा है, जो पहले स्पीकर में आसानी से लग जाएगा, कहीं पे भी सेट कर सकते हैं इसको। तो हम सबसे पहले पुराने वाले आईसी को निकाल लेते हैं। तो उसके लिए हम डिसऑल्डर पेस्ट आईसी के ऊपर लगा लेते हैं। इसके कारण क्या होता है कि प्रिंट उखड़ता नहीं है और आसानी से आईसी निकल जाता है। आईसी निकलने के बाद साउंड मॉड्यूल में हमें वायरिंग करना पड़ेगा। तो हम पतला वाला जम्फर वायर लेके इसमें वायरिंग कर लेते हैं। इसमें सारे जितना भी पिन लगाने रहते हैं उसमें इसमें लिखा रहता है कि कौन से वायर किसका है। इसमें जैसे लेफ़्ट राइट ग्राउंड और 5 वोल्ट लेफ़्ट राइट इनपुट, सारे चीज़ इसमें मेंशन रहता है बोर्ड में। तो उसके हिसाब से हमें जम्फर लगा लेना है। तो चलिए फटाफट जम्फर लगाते हैं। तो जम्फर होने के बाद अब हम सीधा ब्लूटूथ पोर्ट में वायरिंग कर देते हैं। तो ऐसे जो पुराना निकाले थे उसी के पिन के में हम जम्फर मारना है इसमें। तो ये डायग्राम के हिसाब से हमें वायरिंग लगाना है। तो डायग्राम में पहले दिखा दिया था आप लोग को, तो उसके हिसाब से इसमें जोड़ देना है। सारे वायरिंग कंप्लीट होने के बाद हमें एक बार चालू करके टेस्ट कर लेना है। तो फाइनली ये चालू हो गया। साउंड क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त है, क्लियर है और ये बहुत अच्छी तरह से चलता है। मैंने 3-4 स्पीकर में और ऑलरेडी लगाया है, किसी में कंप्लेन आया नहीं। तो चलिए हम इसको अब सेट कर लेते हैं। फाइनली ये तो रिपेयर हो गया। ये डबल टिप की मदद से हम इसको बॉडी में चिपका देंगे। जो खाली स्पेस दिख रहा है उसी में चिपकाएंगे और इसी के जस्ट ऊपर ये ब्लूटूथ का जो बोर्ड है वो लगेगा। तो ये नीचे से कवर हो जाता है, तो अच्छी से सेट हो जाएगा ये और बिना डिस्टर्बेंस के।